भाई लेफ्ट, अभी भाई इधर सामने सामने जो सेंटर में देख, अभी भाई इधर अभी आते सेंटर सर, थोड़ा इस तरफ टर्न ले सर, अभी राइट में टर्न ले, यस सर थोड़ा राइट में टर्न ले, थोड़ा सा हाथ ले, थोड़ी सी इधर सर, लेफ्ट सर, लेफ्ट में देखो भाई आप नो ले लिया ना यार, अरे रवि सर सेंटर आ गए सामने क्या ये पीछे आ गया, अरे लाओ करी मैं भी आ गया, इधर देखिए सर, सर सर ये सर साथ में आप पहनाइए मैडम, बस निखिल सर आप हाथ में लीजिए, आप पहनाइए एक में से एक, निखिल सर इधर लुक दीजिए, सर सामने हो जाएगा तो बोलना, निखिल सर इधर एक हो जाएगा तो बोलना, नहीं नहीं समय लिंग मत, यार we've just been hearing good things about the film, पिछले तीन दिन से जो जिन्होंने देखा है, संडे को पहला ट्रायल था, उसके बाद आज हम लोग ने ट्रायल किया, दिल्ली में भी एक ट्रायल था, तो अच्छी बात, मतलब मुझे तो यकीन है कि रंजीत तिवारी ने बहुत ही अच्छी फिल्म बनाई है, ये मिस्टर रवि किशन जिन्होंने बहुत कमाल का किरदार निभाया है इस फिल्म में, आप सर अच्छा तो बहुत द कमेंट्स आर वेरी गुड, वेरी पॉजिटिव, द रियल टेस्ट अभी तो फ्राइडे को है, जब फिल्म ऑडियंस के लिए खुलेगी 15 सितंबर, तब वी विल सी क्या होता है यार, जितना हम लोग ने प्रमोशन किया है, बहुत मेरे ख्याल से बहुत किया है, बट सिलेक्ट का प्रमोशन किया क्योंकि फिल्म इज़ द फिल्म इज़
I want the film to speak. I want the film to be. I want the film to talk. So we have not. We have not resorted to controversy, yeah, other things which it has nothing to do with the film. We have tried to put the film out there. We have tried to talk about the film, whether it's Farhan, whether it is Diana, whether it is the entire ensemble cast. हम लोगों ने फिल्म के बारे में बात की. चल अब यहीं. मैं इसमें मुख्यमंत्री बना हूँ, उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री, और एक अलग विचारों का मुख्यमंत्री है. उसके सपने बड़े हैं, और डोनाल्ड ट्रंप से भी अपनी कंपटीशन करता है. सो बड़ा एंजॉय होगा उसमें. बड़ा व्यंग भी है, सटायर भी है, बड़ा आनंद भी है, और मज़ा आएगा लोगों को, बहुत मज़ा आएगा. बहुत अच्छा लगा बिकॉज बहुत सारे कलाकारों के साथ मैंने इतने लंबे करियर में काम किया है. फरहान अख्तर के साथ काम करके ये अच्छा लगा कि इनमें बड़ी ऑनेस्टी है. वो समय को लेके, वक्त को लेके और रिहर्सल को लेके बहुत ऑनेस्ट रहते हैं. वो हमने बहुत कुछ सीखा उनसे कि इतना बड़ा स्वयं एक नाम, एक ब्रांड होने के बावजूद वो अपने काम के प्रति बहुत ही शिद्दत से काम करते हैं. ये हमको बहुत अच्छा लगा. थैंक यू. सर मैं भी देख रहा हूँ, सर जॉ लाइन देख रहा हूँ मैं. हाँ ही मैं निकल excited, and I really want to know what people who are watching right now have to say. You know, when you put in so much hard work and film finally comes together, it's the first thing you want to know is what the audience thinks. So I'm waiting to see what the audience has to say about Plan Kya Hai. Diana, what's your experience, you know, working throughout the film? How's your experience? Well, it was a great experience. First of all, the story I felt is a very unique story. It's fun, it's entertaining, you know, it's emotional, and it's a feel-good film. And also the coming together of a cast that's so talented, and I feel to have such talented actors in one film all coming together for the first time is also what's really special about this film. So working with them was obviously a great experience. It was a very positive moment with all of you. You know, the film is starting off with a very Kamal ki kahani, like I was more concerned that I will not be able to live up to the standard of performance, you know, of such experienced actors. I'm the least experienced on the set, and probably the most junior actor. So I was a little worried about that because I said, you know, they'll have some expectations of performance, and I don't know if I'll be able to live up to that, and I don't know if they'll judge me. But you know, hopefully it's turned out okay, and they were very nice to me. You know, they made me feel very comfortable on set. And once we got shooting, I feel like it just, you know,
once we got into the flow of things, I wasn't worrying as much. I think we were in Delhi just now, just come straight from the airport here, so I think we've been promoting quite a bit. I actually want to know, there were a couple of screenings today and we were not here, we were in Delhi. So I don't know what the response has been. There have been a few people that have watched it before and said that they really liked it. So I hope that that's the truth. And I'm also waiting to know what the audiences think on Friday. Thank you. सर अनफॉर्चुनेटली जब तक मैं पहुंचा वो निकल चुके थे लेकिन हम एयरपोर्ट से आ रहे हैं इसलिए वी कुडंट बी ऑन टाइम लेकिन निखिल अडवाणी जी थे यहाँ तो उन्होंने मुझे बताया कि जिन्होंने भी फिल्म देखी उन्हें बहुत पसंद आई मैं कल सलीम साहब को फ़ोन करूँगा अब तो बहुत लेट हो गया कल सुबह उन्हें फ़ोन करके बात करूँ सर आई डोंट नो अबाउट दैट मैं तो मतलब पिछले 10 दिन से इंटरव्यूज़ ही दे रहा हूँ तो आई डोंट नो वेदर द प्रमोशन इज़ लेस और मोर एक अच्छी बात है कि मतलब जो भी जहाँ भी मैं गया हूँ जिन भी लोगों से मैं मिला हूँ कुछ फैन से भी इंटरेक्शन हुई थी अभी दिल्ली में चंडीगढ़ में जब हम गए थे तो वहाँ एक मतलब एक अच्छी क्यूरोसिटी है फिल्म के बारे में एक अवेयरनेस है फिल्म के बारे में तो उसके अलावा और क्या कहूँ लेट्स टॉक अबाउट दिस फिल्म टुडे आई थिंक बहुत अच्छा वहाँ मतलब जैसे मैंने अभी बताया कि मतलब काफ़ी एक अवेयरनेस है फिल्म के बारे में क्यूरियोसिटी है सब जानना चाहते हैं कि फिल्म में प्लान क्या है सब जानना चाहते हैं तो बस उससे मतलब काफ़ी खुशी हुई सर इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि मतलब कहानी लोगों को पसंद आनी चाहिए जब फिल्म ख़त्म हो तो एक जब मैंने कहानी पढ़ी थी तो एक बहुत अच्छी एक खुशी की फीलिंग थी फिल्म के एंड में जो लोग फिल्म देखकर निकल रहे हैं जिन जिन से मैं मिला हूँ उन्हें बिल्कुल वैसा ही एक एहसास हो रहा है जब फिल्म ख़त्म होती है तो वो ज़रूरी बात है तो यूएसपी इसकी है कि मतलब एक बहुत ही सॉलिड कहानी है जिसमें मतलब जो कहते हैं सब्सटेंस है कंटेंट बहुत स्ट्रॉन्ग है इसका कैरेक्टर्स मेमोरेबल हैं बहुत अच्छी तरीके से सीन्स लिखे गए हैं डायलॉग अच्छे लिखे गए हैं म्यूज़िक लोगों को पसंद आ रहा है तो सारी ऐसी चीज़ें हैं एंड इफ़ यू वॉन्ट टू वॉच अ गुड फिल्म दिस फ्राइडे प्लीज़ डू गो यस सर बिल्कुल कंटेंट को तो हमेशा इम्पोर्टेंस देना चाहिए क्योंकि अगर आप सारे जो लेयर्स हैं ग्लैमर के लुक का लोकेशन का वो सारे अगर आप पील कर लें फिल्म से सब हटा लें तो दिल जो है किसी भी फिल्म का वो कहानी ही होती है और ये नहीं भूलना चाहिए कि फिल्मों के अगर आप फिल्म ले लें व्हाट इज़ अ फिल्म फिल्म इज़ बेसिकली एन ऑडियो विजुअल ऑफ अ स्टोरी तो अगर लोग इस वक्त हमें इतना क्लियरली एक सिग्नल दे रहे हैं कि उन्हें एक अच्छी कहानी चाहिए दिलचस्प कहानी चाहिए तो ये एक अच्छी बात है फिल्म इंडस्ट्री को सेलिब्रेट करना चाहिए क्योंकि ये तो हमारा काम है आपको कहानियाँ सुनाना थैंक यू जी मतलब हाँ सिंगल रिलीज़ तो सब चाहते हैं अपनी फिल्म के लिए जैसे हम चाहते हैं शायद वो भी चाहते होंगे लेकिन मतलब अभी इतने ही हफ्ते हैं एक साल में और बहुत सारी फिल्में बनती हैं तो कभी ना कभी ऐसा जो कहते हैं एक साथ फिल्म रिलीज़ होंगी मैं उम्मीद करूँगा टू हंसल कंगना अपूर्वा बाकी उनके जो टीम है टीम सिमरन की कि आई विश देम ऑल द बेस्ट आई होप देयर फिल्म डज वेल आई होप आवर फिल्म ऑल्सो डज वेल और जगह तो है मतलब क्योंकि अभी जो जहाँ रिलीज़ हो रही है मतलब ऐसा नहीं है कि हमारा रिलीज़ कम हुआ है उनकी वजह से उनका कम होगा हमारी वजह से ऐसा तो नहीं है तो उम्मीद करूँगा दोनों फिल्म लोगों को पसंद आए दोनों फिल्म चले एंड होपफुली वी विल हैव अ जॉइंट सेलिब्रेशन पार्टी फॉर बोथ सक्सेसेस थैंक यू सो मच